स्ट्रॉन्ग बारिश का सिस्टम एक्टिव होने से मध्य प्रदेश में बाढ़ के हालात हैं। प्रदेश के पूर्वी हिस्से यानी जबलपुर, रीवा, सागर, शहडोल संभाग में स्थिति बिगड़ गई है। नदी नाले उफान पर है। मंडला, डिंडौरी, टीकमगढ़ में घरों में पानी घुस गया है। शनिवार को 28 जिलों में अति भारी बारिश होने का ऑरेंज येलो अलर्ट है। अगले 4 दिन तक भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। शनिवार को मंडला और डिंडौरी में स्कूलों की छुट्टी रहेगी। मौसम विभाग के अनुसार शनिवार को जबलपुर, मंडला, बालाघाट, कटनी, दमोह, नरसिंहपुर, विदिशा, सीहोर, रायसेन और नर्मदापुरम में अति भारी बारिश होने की चेतावनी दी गई है। अगले 24 घंटे में इन जिलों में 8 इंच तक पानी गिर सकता है। भोपाल, गुना, अशोकनगर, राजगढ़, रतलाम, उज्जैन, इंदौर, देवास, हरदा, बैतूल, पंडुर्णा, छिंदवाड़ा, सिवनी, सागर, उमरिया, शहडोल, डिंडौरी और अनूपपुर में भारी बारिश होने की चेतावनी दी गई है। बाकी जिलों में बारिश का येलो अलर्ट है। नरसिंहपुर में गोटे गांव के श्रीनगर, दतला नाला और उमर नदी उफान पर है, जिससे श्रीनगर से उमरिया मार्ग बाधित हो गया है। इससे ग्रामीणों को काफी परेशानी हो रही है। इससे पहले शुक्रवार को कई जिलों में बाढ़ जैसे हालात रहे। मंडला में भारी बारिश से नेशनल हाईवे 30 पर लैंडस्लाइड के कारण जबलपुर मार्ग बंद हो गया। यहाँ नर्मदा नदी का जलस्तर वार्निंग लेवल पर पहुंच गया, जिससे जिले के करिया गांव में पानी ज्यादा भर गया। इस कारण एसडीआरएफ ने लोगों का रेस्क्यू किया। जबलपुर में गैस सिलेंडर से भरा ट्रक नदी में बह गया। डिंडौरी में भारी बारिश के चलते कलेक्टर नेहा मराव्या ने 5 जुलाई को सभी हाई स्कूलों की छुट्टी घोषित कर दी है। जिले की सिवनी नदी का पानी पुल पर आने से जबलपुर अमरकंटक नेशनल हाईवे बंद हो गया है। ताजा तरीन खबरों के लिए आप हमारी YouTube चैनल सुरमा भोपाली को सब्सक्राइब करें एवं शेयर करें। आप हमें Facebook, Instagram और X पर भी फॉलो कर सकते हैं।